नमस्कार किसान साथियों, आज मैं अजयदीप सिंह आज फिर एनकोस की टीम के साथ में आया हुआ हूं उन्नाव जिले के हसनगंज ब्लॉक के कुरारी कला गांव में। और यहां जानते हैं कि किस प्रकार से एनकोस कंपनी अपने फार्मरों के साथ मिल करके उनके उत्पाद की क्रय विक्रय पे भी ध्यान दे रही है और किस प्रकार से किसानों के हित में काम कर रही है। आइए हम मिलते हैं किसान से। नमस्कार किसान साथी। नमस्कार। आप अपना परिचय दे पहले। हमारा नाम कुलदीप सिंह जी। तो कुलदीप सिंह कुरारी कला उन्नाव। जी, कुरारी कला उन्नाव। जी हाँ। तो ये जो है आज आपके खेत में क्या हो रहा है? ये हमने इनकोस कंपनी से वीजा लिया था जी, मोहन वीजा जी, जो हमारे खेत में अच्छी पैदावार हुई है और इनकी दवाइयाँ भी हमने अपने खेत में डलवाया और ये इसी कंपनी से हमको मशीनरी तकनीकी भी अच्छी सुविधा मिली और ये हमारा बीज भी ये आलू जो पैदा हुआ है बढ़िया आलू हुआ है। ऐसा आलू कभी हमने इस खेत से पैदा भी नहीं कर पाया, पैदा नहीं किया है। देखिए किसान साथियों, जैसा कि आप किसान की जुबानी सुन रहे हैं कि इस प्रकार का उत्पादन एनकोस से जुड़े बिना इनको कभी नहीं मिला था, कभी प्राप्त नहीं हुआ था। आपके गांव में एनकोस टीम ने एक किसान क्लस्टर गठित किया। गठित करने के बाद में उसमें कई किसान साथियों को जोड़ा गया, जिसमें से 25 मेंबर रहे और उसके साथ में उनके साथ में तकनीकी सहयोग भी दिया, मशीनरी सहयोग भी दिया और उत्पादन में किसान का अच्छा उत्पादन हुआ है। तो आज आपको कैसा महसूस हो रहा है अपना उत्पादन देख करके? बहुत अच्छा लगा है और इसी कंपनी के द्वारा खरीद लिया गया आलू हमारा खेती से। आपका आलू भी यहीं से खरीद लिया गया? यही खेती से हमारा। तो आपको ऐसी सुविधाएं अन्य किसी के साथ में जुड़ करके मिली? कभी नहीं मिली। आप हमारे किसान साथियों को और क्या कहना चाहेंगे जो एनकोस के साथ में जुड़ करके? हम तो यही कहना चाहेंगे यही बीजा मोहन आलू लगवाएं और एनकोस कंपनी के द्वारा ही बताई हुई दवाएं डलवाएं। एनकोस की तकनीकी के साथ में काम करें और इन्हीं की बताई हुई दवा का इस्तेमाल करें तो अच्छी पैदावार होगी, पैदावार अच्छी होगी। तो जिस प्रकार से आपने किसान की बात सुनी कि किसान अपनी फसल को लेकर के, उत्पादन को लेकर के काफी प्रभावित महसूस हो रहा है, साथ ही साथ में किसान का जो भी उत्पादन है वो अच्छे मूल्य पे यहाँ पे बिक रहा है। एनकोस कंपनी अपने परचेजरों द्वारा इसको परचेज भी कर रही है और साथ ही साथ में किसान का मूल्य भी उनके सीधे खाते में हस्तांतरित की जा रही है, जिससे कि किसान को लाभ हो रहा है, बिचौलियों के डर से भी छुटकारा मिल रहा है, मूल्य उनको एक साथ में मिल रहा है, जिससे उस मूल्य का भी उपयोग कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से तकनीकी सहयोग के लिए, अच्छी जानकारी के लिए हमारे एनकोस के साथ में जुड़े रहें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब